हेलो बच्चों, यहाँ देखो कितने बड़े गाड़ी वाह। यहाँ पर बाइक वाह कितनी अच्छी है, और यहाँ पर ट्रैक्टर वाह कितने अच्छे है। और ये देखो ये भी ट्रैक्टर वाह कितने अच्छे है। और ये देखो गाड़ी वाह कितनी अच्छी है। वाह कितने सारे टॉयज है, 1 2 3 4 5 टॉयज बच्चों वाह। इनको चला कर देखते हैं तो कैसे चलते हैं। तो चलो बच्चों इसको चलाते हैं। चलो वाह, चलो वाह। चलो अब इस बाइक की बारी है। चलो बच्चों चलो वाह कितना अच्छा है। चलो अब ट्रैक्टर की बारी है बच्चों। चलो वाह, चलो वाह। अब इसकी बारी है। चलो बच्चों वाह, चलो वाह। अब इसकी बारी है। चलो इस गाड़ी की बारी है। चलो वाह, चलो